Hello, my dear lovely and beautiful students. How are you all doing? I am doing well. I hope the same with you on the other side of the screen. Well, ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରୁଥିଲେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଦ ରୋଜ୍ ଯେଉଁଟାକି ଯାହାର ମୁଁ ୟୁନିଟ୍ 1 ୟୁନିଟ୍ 2 ଏବଂ ୟୁନିଟ୍ 3କୁ ପାରାଫ୍ରେଜିଂ ମେଥଡ଼ରେ ଅଲରେଡ଼ି ମୁଁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିସାରିଛି ଆଣ୍ଡ ଆଇ ହାଭ୍ ବିନ୍ ରିପିଟେଡ଼ଲି ଟେଲିଂ ୟୁ ୱାନ୍ ଥିଙ୍ଗ जे पाराफ्रेजिंग मेथड होची वन ऑफ द बेस्ट मेथड जो मेथड माध्यमरे आमे टॉपिक को बुझिबा सहित हमको एक्स्ट्रा क्वेश्चन पई प्रिपेयर होबा को पड़िबो नाही। सो ये पाराफ्रेजिंग मेथड रे जदि आमे टॉपिक बुझिबा तले टॉपिक को डिटेल बुझिबा सहित आमे ऑटोमेटिकली आमे निजे क्वेश्चन लो आंसर दे परिबा। विदाउट वेस्टिंग ए सिंगल मोमेंट लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आज ये जो वीडियोटी स्टार्ट करने पूर्व मु आ पूर्व ये जो नाइटिंगेल एंड द रोज को नहीं मु जो फास्ट वीडियोटी करथि तार गोटे शॉर्ट समरी कहूची। तो से शॉर्ट समरी एमती होची वंस अ बॉय वाज इन लव विथ द प्रोफेसर्स डॉटर। तो माने दिने गोटे यंग स्टूडेंट गोटे प्रोफेसर डॉटर को भल पाई बसिला। द प्रिंस वाज गिविंग अ बॉल पार्टी व्हिच वाज meant for lovers. The boy wanted to dance with the girl at the party with other lovers. So he asked her to dance with him at the party. That means जे से प्रिंस जे से जो कंट्री रो जे प्रिंस से गोटे बॉल पार्टी रोथला जोटा कि लवर मानक पई। तो द बॉय वांटेड टू डांस विथ द गर्ल एट द पार्टी एवं से बॉय से यंग स्टूडेंट जनक से गर्ल सहित डांस करिया पई से पार्टी रे चाहिला विथ अदर लवर्स। सो ही आस्क्ड हर टू डांस विथ हिम एट द पार्टी। But the girl set a condition that if he could offer her a red rose, she would love him and dance with him at the prince party till dawn. किंतु से गर्ल टी गोटे कंडीशन रखिला जे जदि से ताकू गोटे रेड रोज ऑफर करिवो ताले से बॉल पार्टी रे ता परदिन सकाळ पर्यंत टिल डॉन she would dance with him at the prince party. The college student came to the garden and searched for a red rose and found nowhere because it was a chilly weather. He looked very sad and wept loudly in the garden. So that means college student से condition अनुसारे से girl condition अनुसारे ता garden को आसिला एवं विभिन्न जगह रे खोजिला गोटे red rose को but nowhere he was able to find a rose because it was a chilly weather. कारण एटा गोटे chilly weather थिला जेहेतु माने ठंडा पाग थिला बहुत चिल्ड वेदर थिला वेदर बहुत चिल थिला सेति पई रेड रोज पॉसिबल न थिला। सो जते रेड रोज न पाइला ही लुक्ड वेरी सैड एंड वेप्ट लाउडली इन द गार्डन बगीचा रे जोरे कांदिबा को लागिला। फ्रॉम ए नियर बाय ट्री और नाइटिंगेल लिसन टू द स्टूडेंट्स डिप्रेसिंग स्टोरी। तो से पाखर जोटी पिलाटी कांदुथिला ता पाखर गोटे गछ थिला ओक गछ से ओक गछ रे गोटे नाइटिंगेल बसा करथिला से ए स्टूडेंट रो डिप्रेसिंग स्टोरी को सुनिला। She felt that the boy was a true lover and wanted to help him. ताकू लागिला जे बॉय जनक ट्रू लवर एवं ताकू से सहाय्य करिया पई चाहिला। The nightingale flew to a rose tree and asked him for a red rose and promised to sing sweetest songs, love songs for him all night in return. तो नाइटिंगेल से रोज ट्री पाखु जाहिंकी ताको प्रॉमिस कला जे मते गोटे रेड रोज दियो एवं ता प्रॉमिस कला जे मु से रेड रोज बदल रे तुम पई ऑल थ्रू आउट द नाइट सारा राती ता रिटर्न ने मु तुमको स्वीटेस्ट लव सॉन्ग सुनेबी। बट द रोज ट्री एक्सप्रेस्ड हिज इनएबिलिटी सेइंग all his roses are white and advised her to meet his brother grown beneath the window. किंतु जे रोज ट्री को नाइटिंगेल माने रिक्वेस्ट कला गोटे रेड रोज पाई से तार इनएबिलिटी एक्सप्रेस करी कहिला जे तार सबु जाक फ्लावर गुडी को व्हाइट फ्लावर तो ता पई रेड रोज पॉसिबल नुहे एंड एडवाइज्ड हर टू मीट हिज ब्रदर ग्रोन beneath द विंडो। कहले जदी रेड रोज दरकार त गोटे काम कर मोर गोटे भाई अछि तो जे कि से जो बॉय रो झरका तळे सेटा ग्रो करिछि से जो रोज ट्री रेड रोज ट्री तुम सेठिक जाओ से तुमको ये मैटर रे हेल्प करि परिबे मु हेल्प करि परिबी नाही। द नाइटिंगेल फ्लू टू द रोज ट्री एंड रिक्वेस्टेड फॉर अ रेड रोज एंड प्रॉमिस्ड एज बिफोर। तो नाइटिंगेल कोन कला ए जो व्हाइट रोज ट्री थारु सुनला परे से कथा सुनी से संगे संगे से जो रेड रोज ट्री पाक उड़ी गला एवं ताको रिक्वेस्ट कला जे मते गोटे रेड रोज दे एंड ता बदल रे मु तते राती तमाम सुंदर स्वीटेस्ट लव सॉन्ग सुनेबी। But the rose tree said, if you want a red rose, you must build it out of music by moonlit and stain it with your own heart's blood. You must sing to me with your breast against a throne.
तामाने रोज ट्री गोटे फियरफुल कंडीशन रखिला जे जदि तुमको गोटे रेड रोज दरकार ताले रेड रोज तो मु देई परिबि नाही कारण वेदर जो चिली वेदर जोगु मु तुमको रेड रोज दे परिबि नाही जदि तुमको रेड रोज दरकार ताले तुमको निजको से रेड रोज को तैयारी करिया पड़िबो केमती ना यू मस्ट बिल्ड इट आउट ऑफ म्यूजिक बाय मूनलाइट माने मूनलाइट एंड स्टेन इट विथ योर ओन हार्ट्स ब्लड तामाने तुमको ए रेड रोज तैयारी करिया पड़िबो केमिति ना म्यूजिक माध्यम रे एवं जह्न किरण रे एवं स्टेन इट विथ योर ओन हार्ट्स ब्लड एवं निज हृदयर रक्त रे ताकू भिजेई लाल करिया पड़िबो यू मस्ट सिंग टू मी विथ योर ब्रेस्ट अगेंस्ट थ्रोन एवं सेति पई तुमको मोर गोटे कंटारे तुमर छाती को विद्ध करी तुमर सबु जाक ब्लड को मो भितरे ड्रॉप बाय ड्रॉप ढालिबा को पड़िबो एवं राति तमाम गीत गाया पड़ो देन रेड रोज इज पॉसिबल All night long you must sing to me and the throne must pierce your heart and your life blood must flow into my veins and become mine. तामाने सारा राति तुमको मो पई गीत गाया पड़िबो एवं जो मोर जो कंटाटी तुम हृदय भितरे आहुरी राति बढ़िया सहित आहुरी भितर को पसिपसिका जीवो एवं तुमर सबु जाक लाइफ ब्लड मस्ट फ्लो इनटू माय वेन एंड बिकम माइन तेबे जाई गोटे रेड रोज पॉसिबल. द नाइटिंगेल थॉट दैट लव इज बेटर देन लाइफ. It also believed that the heart of a bird is nothing compared to the heart of a man. So he decided to sacrifice her life for the sake of true love. तामाने नाइटिंगेल चिंता गला जे नाइटिंगेल thought that love is better than life. It also believed that the heart of a bird is nothing compared to the heart of a man. तो नाइटिंगेल चिंता करला no doubt life समस्त ପାଇଁ precious किंतु love लाइफ ठारू बेटर माने नाइटिंगेल चिंता कला जे नो डाउट लाइफ समस्त प्रेसियस समस्ते बंचिबा पई चाहंती कि मरिबा पई चाहंती नहीं किंतु फॉर द नाइटिंगेल लव इज बेटर देन लाइफ. इट ऑल्सो बिलीव दैट द हार्ट ऑफ अ बर्ड इज नथिंग कंपेयर टू द हार्ट ऑफ अ मैन. कहले जे सी यंग स्टूडेंट ता हार्ट पाखरे मोर गोटे सामान्य बर्ड मो हार्ट को कौन कंपेयर करा जीवो ओके तेणु सो सी डिसाइडेड टू सैक्रिफाइस हर लाइफ फॉर द सेक ऑफ ट्रू लव. तो गोटे ट्रू लव पई सी ता लाइफ को सैक्रिफाइस करिया पई डिसाइड कला. एबे आम एठू 4 यूनिट और 5th यूनिट स्टार्ट करिबा. तो ई 4th और 5th यूनिट में कौन पढ़िबा ना प्रथमे बुझिबा नाइटिंगेल सैक्रिफाइस. नाइटिंगेल ता लाइफ को केमिति सैक्रिफाइस कला से विषय रे बुझिबा. द नाइटिंगेल प्रॉमिस्ड टू गिव अ रेड रोज टू द स्टूडेंट. सी केप्ट हर वर्ड्स. तो मु ऑलरेडी कहिछि नाइटिंगेल तो रेड जो स्टूडेंट को प्रॉमिस करथिला जे मु तुमको गोटे रेड रोज देबी ओके तेणु तांका प्रॉमिस को से पालन कला. सी केप्ट हर वर्ड्स. सो व्हेन द मून शोन इन द स्काई आई मीन अपीयर्ड इन द स्काई सी फ्लू टू द रोज ट्री एंड आज पर द कंडीशन सी प्रेस्ड हर ब्रेस्ट अगेंस्ट द थ्रोन ऑफ द प्लांट. तामाने कंडीशन अनुसार जेतेबेले मून अपीयर कला जेतेबेले आकाश रे जह्न उइला सेतेबेले नाइटिंगेल से जो रेड रोज ट्री पाखक उड़ीगला को रेड रोज ट्री जोटा से स्टूडेंट रो विंडो रो बिनिथ रे ग्रो करथिला. तो सेही रेड रोज ट्री पाखक नाइटिंगेल टी उड़ीगला केतेबेले ना व्हेन द मून अपीयर्ड इन द स्काई एंड आज पर द कंडीशन एवं कंडीशन हिसाब रे सी प्रेस्ड हर ब्रेस्ट अगेंस्ट द थ्रोन ऑफ द प्लांट. तो जेमिति तांकर कंडीशन हितला रोज ट्री और नाइटिंगेल मध्य रे गोटे रेड रोज पाई से कंडीशन अनुसार नाइटिंगेल तार ब्रेस्ट को तार गोटे गोलाप गछर गोटे कंटारे कौन कला प्रेस कला. ऑल नाइट सी सैंग विथ हर ब्रेस्ट अगेंस्ट द थ्रोन एवं सेमती कंटारे ता ब्रेस्ट को से थ्रोन ले माने फोड़ी की सारा राति ऑल नाइट सी सैंग विथ हर ब्रेस्ट अगेंस्ट द थ्रोन. विथ द एडवांस ऑफ द नाइट द थ्रोन वेंट डीपर एंड डीपर इनटू हर ब्रेस्ट. ता माने नाइट जेते जेते बड़ी बड़ी चली थाए नाइटिंगेल रो ब्रेस्ट भीतर को से कंटाती सेते फोड़ी फोड़ी ही जाउ थाए सेते भीतर को एंट्री करता माने वेंट डीपर एंड डीपर इनटू हर हार्ट. द नाइटिंगेल एक्सपीरियंस्ड अनबियरेबल पेन. स्टिल शी वेंट ऑन सिंगिंग because she did not want to see the young student devastated for not being able to dance with his sweetheart. तमने नाइटिंगेल नो डाउट से तो अनबियरेबल पेन एक्सपीरियंस करूथला तेणु ये जो कंडीशन ले से जो राजी हैला परे से जो हार्ट को से जो थ्रोन ले मतलब ब्रेस्ट को थ्रोन ले माने फोड़िला परे से जो बड़ा पेन एक्सपीरियंस करथला नो डाउट दैट वाज एन अनबियरेबल पेन. स्टिल शी वेंट ऑन सिंगिंग because she did not want to see the young student devastated
for not being able to dance with his sweetheart. Her life blood flowed out from her into the vein of the tree drop by drop. तार her life blood flowed out from her into the vein of the tree drop by drop. तो एमती प्रोसेस रे एबे नाइटिंगेल जो ब्लड रोज ट्री रो भेन को ड्रॉप बाय ड्रॉप बही चलिला. एबे बुझिबा द डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉन्ग द नाइटिंगेल sang in order to get a red rose. तो रेड रोज पाइबा पई कौन कौन सब से गीत गाइला जो कंडीशन अनुसार जो रोज टी कहला जे तुमको राति तमाम गीत गाइबा पड़िबो. बट से जो को गीत रे से गोलाप टी तैयारी हेतिला तो से गीत गुडा विषय जानिबा जे नाइटिंगेल कौन कौन गीत गाइला. The Nightingale sang 4 different kinds of songs at different hours of that night to get a red rose. They were built upon true love themes. तामने नाइटिंगेल से सारा राति रे 4टी गीत गाइले ओके that night to get a red rose. एवं से गीत गुड़िक द सॉन्ग्स वेयर बिल्ट अपॉन ट्रू लव थीम्स. एवं से जो 4टी गीत से ट्रू लव थीम को बेस करी ही थिला से गीत गुड़िक. नाइटिंगेल गीत गुड़िक दे वर बिल्ट अपॉन ट्रू लव थीम्स. At first, she sang the worth of love in the heart of a boy and a girl. तो प्रथमे से को गीत गाइथिला ना the worth of love in the heart of a boy and girl. Then she sang of the worth of a passion in the soul of a man and maid. तो तापर से को गीत गाइथिला ना प्रथमे तो ए जो गीत हम कहली सेटा गाइथिला. तापर से सेकंड रे कोन गाइथिला ना worth of a passion in the soul of a man and maid. तो गोटे बॉय आउ गर्ल रो सोल भितरे गोटे पैशन रो जन्म को नहीं से गीत गाइथिला पैशन रो. Thirdly, she sang of the love that is perfected by death of the love that dies not in the tomb. Thirdly, से जो गीतटी गाइथिला जे जो लव टी माने अमर जो अमर रहिता है केबे मरे नहीं ओके जो लव रो डेथ न थाए. Thirdly, she sang of the love that is perfected by death of the love that dies not in the tomb. Finally, she gave one last burst of music. And her song grew fainter and fainter and she felt something choking her in the throat. तामाने शेषरे से गोटे खूब जोरे लास्ट गीतटी गाइथिला एवं सेते बेलकु तार वॉइस धीरे धीरे कोन हेतिला माने फेंटर फेंटर हे चलथिला एंड शी फेल्ट समथिंग चोकिंग हर इन द थ्रोट. माने ताकु लागुला सते जेमिन तार श्वास रोध होई पड़ुथुला. When she gave the last burst of music, the rose opened the petals. जेते बेले तार शेष गीतटी बाहिला सेते बेले से जो गोलापटी तार पाखुड़ा खोलिला. एबे जिबा द इफेक्ट ऑफ ईच सॉन्ग. से जो गीत गुडा गाइला से गीतर इफेक्ट रे रोज ट्री सहित कोन घटिला. द नाइटिंगेल sang 4 different songs to highlight love जोटा कि मु आगुरु कहि सरिछि. ईच सॉन्ग हैड अ स्पेसिफिक इफेक्ट ऑन द रोज प्लांट. एवं से जो 4टी सॉन्ग गाइथिला से 4 सॉन्ग हैड अ स्पेसिफिक इफेक्ट ऑन द रोज प्लांट. माने प्रतिटी सॉन्ग रे ईच सॉन्ग रो गोटे स्पेसिफिक इफेक्ट पड़िथिला से रोज प्लांट ऊपर. कोन से इफेक्ट पड़िथिला बुझिबा. As the effect of the first song, a beautiful rose blossomed on the topmost branch of the tree. जेतले से प्रथम गीतटी गाइले से प्रथम गीतटीर प्रभाव रे गोलाप गछर ऊपरे गोटे ब्यूटीफुल रोज blossomed माने फुटिथिला on the topmost branch of the tree. As to the effect of the second song, a delicate flush of pink came into the leaves of the rose. एवं जेतले सेकेंड सॉन्ग टी गाइथिले से सेकेंड सॉन्ग रो इफेक्ट रे ए डेलिकेट फ्लश ऑफ पिंक केम इनटू द लीव्स ऑफ द ट्री लीव्स ऑफ द रोज. तो माने से जो गोलाप गछ रे जो पत्र रे एक प्रकार डेलिकेट फ्लश ऑफ पिंक कलर सेतरे आसीथिला. When she sang the third song, the marvelous rose became crimson like the rose of the eastern sky. But by that time, Nightingale had died. तामाने जेतेबेले से थर्ड सॉन्ग टी गाइथिला सेतेबेले रोज टी क्रिमसन कलर हे जाइथिला. कौन क्रिमसन कलर ना जेमती ईस्टर्न स्काई रे माने ईस्टर्न स्काई रे जेतेबेले सन कोन हुए राइज हुए सेतेबेले कोन थाए क्रिमसन कलर थाए. तामाने सेतेबेले को जेतेबेले रेड रोज टी तयारी हे सारिथिला कंप्लीट रेड रोज टी तयारी हे सारिथिला सेतेबेले को सूर्य उदय हे सारिथिला. तामाने सेपट रे सूर्य उदय हेतिला क्रिमसन कलर रे एपट रे से स्टूडेंट रो गार्डन ले से जो रोज टी कोन हेतिला क्रिमसन कलर हेतिला. बट बाय दैट टाइम नाइटिंगेल हैड डाइड. किंतु सेतेबेले को नाइटिंगेल आउ नथिला से ट्रू लव पाई ता लाइफ को सैक्रिफाइस करि सारी थिला.
ଏବେ ଯିବା ଦ ପେନଫୁଲ ଡେଥ୍ ଅଫ୍ ଦ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ। ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ କେମିତି ମଲା, ସେ ପେନଫୁଲ ଡେଥଟା କେମିତି, ତାକୁ ଟିକେ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ କରିବା। When the nightingale finished her first song, the rose tree said her to press herself a little closer, or else the night would be over. She had to build it before the sunrise. ତାମାନେ ଯେତେବେଳେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ତାର ଫାଷ୍ଟ ସଙ୍ଗ ସରିଲା, ସେତେବେଳେ ରୋଜଟି ତାକୁ କହିଲା, କମନ୍ ତମ ହାର୍ଟଟାକୁ ଆଉ ଟିକେ ଲିଟିଲ୍ କ୍ଲୋଜର ମୋ ଆଡ଼କୁ ପ୍ରେସ୍ କର, ନହେଲେ ରାତି ପାଇଯିବ, ଦ ନାଇଟ୍ ଉଡ୍ ବି ଓଭର। ଏବଂ ବିଫୋର ଦ ସନରାଇଜ୍ ଯଦି ସେ ରୋଜ ଆମେ ପ୍ରିପେୟାର ନ କରିପାରିଲେ ତାହେଲେ ଆଉ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ପସିବଲ୍ ନୁହେଁ। ସୋ the nightingale, the rose tree said her to press herself a little closer, or else the night would be over. She had to build it before the sunrise. The nightingale pressed herself closer against the throne. The pain made her song louder. It was then she sang the song, second song. କ'ଣ ନା ଦ ବର୍ଥ ଅଫ୍ ପାସନ୍ ଇନ୍ ଦ ସୋଲ୍ ଅଫ୍ ଅ ମ୍ୟାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏ ମେଡ୍। ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ରୋଜଟି ପ୍ରଥମ ଗୀତ ସରିଲା ପରେ ସେ କହିଲା ଯେ ଆଉ ଟିକେ ତୁମେ ତୁମ ବ୍ରେଷ୍ଟଟାକୁ ଆଉ ଟିକେ କ୍ଲୋଜର କର, ଆଉ ଟିକେ ତାକୁ ମାନେ ଅଧିକ କ୍ଲୋଜର କର, ନହେଲେ କ'ଣ ରାତି ପାହିଯିବ, ସୂର୍ଯ୍ୟ ଉଇଁଯିବ, ଯାହାଫଳରେ ଆଉ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ପସିବଲ୍ ନୁହେଁ। ତ ଏଇ କଥାରେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ପ୍ରେସ୍ଡ ହରସେଲ୍ଫ କ୍ଲୋଜର ଅଗେନ୍ଷ୍ଟ ଦ ଥ୍ରୋନ୍। ତ ଆ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ତାଙ୍କୁ ଅଧିକ ପେନ୍ ହେଲା। ଦ ପେନ୍ ମେଡ୍ ହର ସଙ୍ଗ ଲାଉଡର। ତ ସେ ଯେଉଁ ମାନେ ପେନ୍ଟା ପ୍ରବଳ ହେଲା, ସେ ପ୍ରବଳ ପେନ୍ରେ ତାଙ୍କ ଯେଉଁ ସଙ୍ଗଟା ସେଇଟା ବି ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ସଙ୍ଗରେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ପେନ୍ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟେଡ୍ ହେଲା। ମାନେ ସେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲର ସଙ୍ଗରେ ମଧ୍ୟ ସେ ଯନ୍ତ୍ରଣାଟି ମଧ୍ୟ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟ ହେଲା। କାହିଁକି ନା ତା ଯେଉଁ ସଙ୍ଗଟା ଲାଉଡର ହେଇଗଲା। ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଦେନ୍ ସି ସ୍ୟାଙ୍ଗ ଦ ସଙ୍ଗ, ମାନେ ସେକେଣ୍ଡ ସଙ୍ଗ। ତ ସେତିକିବେଳେ ହିଁ ସେ ସେକେଣ୍ଡ ସଙ୍ଗ ଗାଇଲେ। କେଉଁ ସେକେଣ୍ଡ ସଙ୍ଗ, ଯେଉଁଟା ମୁଁ ଆଗରୁ କହିସାରିଛି, ଦ ବର୍ଥ ଅଫ୍ ପାସନ୍ ଇନ୍ ଦ ସୋଲ୍ ଅଫ୍ ଏ ମ୍ୟାନ୍ ଆଣ୍ଡ ମେଡ୍। Under the effect of her song, a bird appeared in tree. ଏବଂ ଏଇ ସେକେଣ୍ଡ ସଙ୍ଗର ଇଫେକ୍ଟରେ ସେ ଗଛରେ ଗୋଟେ କଢ଼ ଧରିଲା। ବଟ୍ ଇଟ୍ ବ୍ଲଜମ୍ଡ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଫ୍ଲାୱାର। କିନ୍ତୁ ସେ କଢ଼ିଟି କ'ଣ ହେଲା, ଗୋଟେ ଧଳା ମାନେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ରୋଜ୍ରେ ଫୁଟିଲା। ଦ ଟ୍ରି ଅଗେନ୍ କ୍ରାଇଡ୍ ଆଉଟ୍ ଟୁ ପ୍ରେସ୍ ହରସେଲ୍ଫ ଏ ଲିଟିଲ୍ ମୋର୍ କ୍ଲୋଜର। ତାମାନେ ଥାର୍ଡ ସଙ୍ଗ ପୂର୍ବରୁ ଯେତେବେଳେ ସେତେବେଳକୁ ମାନେ ଅଲରେଡ଼ି ରୋଜ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟରେ ଅଲରେଡ଼ି ଗୋଟେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ରୋଜ୍ ଅଲରେଡ଼ି ହେଇସାରିଲାଣି। ପ୍ରଥମେ ଗୋଟେ ବର୍ଡ ଧରିଲା ଏବଂ ସେ ବର୍ଡଟି କ'ଣ ହେଲା, ବ୍ଲଜମ୍ଡ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଫ୍ଲାୱାର। ତ ସେତେବେଳେ ଦ ଟ୍ରି ଅଗେନ୍ କ୍ରାଇଡ୍ ଆଉଟ୍ ଟୁ ପ୍ରେସ୍ ହରସେଲ୍ଫ ଅ ଲିଟିଲ୍ ମୋର୍ କ୍ଲୋଜର। ଦ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ପ୍ରେସ୍ଡ ଏ ଲିଟିଲ୍ ମୋର୍ କ୍ଲୋଜର ଅଗେନ୍ଷ୍ଟ ଦ ଥ୍ରୋନ୍। ଇଟ୍ ଟଚ୍ଡ ହର ହାର୍ଟ। ସି ଗେଭ୍ ଆଜ୍ ଅ ଫିୟର୍ସ ପ୍ୟାଙ୍ଗ ଅଫ୍ ପେନ୍। ତ ଏଥିରେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ମାନେ ପ୍ରେସ୍ କଲା, ତା ହାର୍ଟକୁ ଆହୁରି ପ୍ରେସ୍ କଲା ଏଗେନ୍ଷ୍ଟ ଦ ଥ୍ରୋନ୍। ଏବଂ ଏଇଟା ପୁରା ତା ହାର୍ଟକୁ ଟଚ୍ କରିଗଲା। ମାନେ ସେ ଯେଉଁ ଥ୍ରୋନ୍ଟା ତାର ହାର୍ଟକୁ ଟଚ୍ କରିଗଲା। ତ ଟଚ୍ କଲା ପରେ ଅନବିୟରେବୁଲ୍ ପେନ୍। ତ ସେ ପେନ୍ରେ ସି ଗେଭ୍ ଏ ଫିୟର୍ସ ପ୍ୟାଙ୍ଗ ଅଫ୍ ପେନ୍। ମାନେ ଏମିତି ଯନ୍ତ୍ରଣା, ମାନେ ଯାହାକୁ କୁହନ୍ତି ଅନବିୟରେବୁଲ୍ ପେନ୍ ପାଇଲା। ବିଟର ୱାଜ୍ ଦ ପେନ୍ ଦ ୱାଇଲ୍ଡର ଗ୍ରିଉ ହର ସଙ୍ଗ। ଏବଂ ଯେତେ ଯନ୍ତ୍ରଣା ତିକ୍ତ ହେଇ ଚାଲିଥାଏ ସେତେ ହେଲା ତା ସଙ୍ଗ ବି ମଧ୍ୟ କ'ଣ ହେଇଯାଇଥାଏ ନା ୱାଇଲ୍ଡର ହେଇ ଚାଲିଥାଏ। ସି ସ୍ୟାଙ୍ଗ ଦ ଲଭ୍ ପରଫେକ୍ଟେଡ୍ ବାଇ ଡେଥ୍। ଏବଂ ଦିସ୍ ଟାଇମ୍ ସେ ଯେଉଁ ସଙ୍ଗଟି ଗାଇଲା, ସେ ସଙ୍ଗଟି କ'ଣ ଥିଲା ନା ଦ ଲଭ୍ ପରଫେକ୍ଟେଡ୍ ବାଇ ଡେଥ୍, ମାନେ ଅମର ପ୍ରେମ, ମାନେ ଯେଉଁ ପ୍ରେମ କେବେ ଟୋମ୍ବରେ ମାନେ କବର ଯାଏ ମଧ୍ୟ ସେ ସରେନି। ଦ ରୋଜ୍ ବିକେମ୍ କ୍ରିମସନ୍। ଏବଂ ଏଇ ସଙ୍ଗର ଇଫେକ୍ଟରେ ରୋଜ୍ଟା କ୍ରିମସନ୍ କଲର୍ରେ ଚେଞ୍ଜ ହେଲା। ଦ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ୍ସ ଭଏସ୍ ଗ୍ରିଉ ଫେଣ୍ଟର। ଏବଂ ଆର ଭିତରେ ଥାର୍ଡ ସଙ୍ଗ ସରିଗଲାଣି, ସେତେବେଳକୁ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲର ଭଏସ୍ ଧୀରେ ଧୀରେ କ'ଣ ହେଲା, ଫେଣ୍ଟର ହେଲା, ମାନେ ଦୁର୍ବଳ ହେଇ ଚାଲିଲା। ସି ଗେଭ୍ ଏ ଲାଷ୍ଟ ବ୍ରଷ୍ଟ ଅଫ୍ ମ୍ୟୁଜିକ୍। ଏବଂ ଶେଷରେ ସେ ତା ଶେଷ ଗୀତଟି ଗାଇଲା। ଦ ପେଟାଲ ଅଫ୍ ଦ ରୋଜ୍ ବିକେମ୍ କ୍ରିମସନ୍ କଲର୍। ଏବଂ ଏଥିରେ ରୋଜ୍ର ପେଟାଲଟି କ୍ରିମସନ୍ କଲର୍ ହେଲା। ଆଟ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଟାଇମ୍ ଦ ଟ୍ରି ସେଡ୍ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ଲୁକ୍ ଆଟ୍ ଦ ରେଡ୍ ରୋଜ୍। ତ ସେ ଟ୍ରି ଜଣକ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ପଚାରିଲା, ହେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ କମନ୍ ୱେକ୍ ଅପ୍, ଦେଖ ତୁ ଯେଉଁ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ପାଇଁ କହୁଥିଲୁ, ଦେଖ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ହେଇଗଲା, ଓକେ କମନ୍ ୱେକ୍ ଅପ୍, ଚିୟର୍ ଅପ୍, ବ୍ରାଇଟେନ୍ ଅପ୍। ତ ଏମିତି କଥା ସବୁ କିଏ କହିଲା, ରୋଜ୍ ଟ୍ରି କହିଲା। କାହାକୁ, ନାଇଟିଙ୍ଗେଲକୁ। ବଟ୍ ବାଇ ଦ୍ୟାଟ୍ ଟାଇମ୍ ଦ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ହ୍ୟାଡ୍ ଡାଏଡ୍। କିନ୍ତୁ ସେତେବେଳକୁ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ମରିସାରିଥିଲା। ହର ବଡି ୱାଜ୍ ଲାଇଂ ୱିଥ୍ ଦ ଥ୍ରୋନ୍ ଇନ୍ ହର ହାର୍ଟ। ଓକେ, ଏବଂ ତା ବଡିଟା ସେ ଗଛରେ ଏମିତି ଓହଳିକି ଥିଲା, ୱିଥ୍ ଥ୍ରୋନ୍ ଇନ୍ ହର ହାର୍ଟ, ମାନେ ତା ମାନେ ଗଛରୁ ବଳି ଯାଇଥିଲା ଏବଂ ତା ହାର୍ଟରେ କଣ୍ଟାଟି ଫୋଡ଼ି ଯାଇଥିଲା। ସେତେବେଳେ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ନଥିଲା। ଦ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ୱାଜ୍ ନୋ ମୋର୍। ଏବେ ବୁଝିବା ହ୍ୱାଟ୍ ଦ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଡିଡ୍ ୱିଥ୍ ଦ ରେଡ୍ ରୋଜ୍। ଏବେ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ତ ହେଇଗଲା, ମାନେ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଉଦୟ ହେବା ପୂର୍ବରୁ ଅଲରେଡ଼ି ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ଗାର୍ଡେନରେ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ନଥିଲା। ଯଦିଓ ନାଇଟିଙ୍ଗେଲ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟକୁ ପ୍ରମିସ୍ କରିଥିଲା, ମୁଁ ତୋତେ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ଦେବି, ଯଦିଓ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ବିଲିଭ୍ କରୁନଥିଲା। ଏବେ ଦେଖିବା ସକାଳୁ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ରେଡ୍ ରୋଜ୍ ଦେଖିଲା ପରେ ତାର ରିଆକ୍ସନ୍ କ'ଣ ହେଲା। ଦ ନେକ୍ସଟ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଦ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ୱକ୍ ଅପ୍ ଆଣ୍ଡ ଓପନ୍ ଦ ୱିଣ୍ଡୋ and he was excited to see a beautiful red rose in the plant. ତ
तो ओबियसली तापर सकाले जो स्टूडेंट जनक उठिला एवं तार झरकाटी को खोलदेला जो देखिला जे तार से झरका तले जो गोलाप गछटी अच्छी से गोटे ब्यूटीफुल रेड रोज से प्लांट देखिला तो सी एक्साइटेड हो गला से चिंता कलानी जे काली राति पर्यंत ना से गछरे बड़ थिला माने कढ़ी थिला ना किछि थिला तो सकाळु सकाळु केमती हैला हाउ वाज द रेड रोज पॉसिबल ओवरनाइट से विषय से चिंता कला नाही ही बिकेम ओवरजॉयड एंड केम आउट एंड प्लक द फ्लावर एवं से फूलटी को देखि से पूरा खुशी हो गला एवं बाहर को आसला एवं फूलटी को तोड़ी नेला He ran to the professor's house with the rose in his hand एवं फूलटी को हाथ में धरी से प्रोफेसर घर को दौड़िला at that time she was sitting माने her little dog was lying at her feet एवं सेतेबेले से प्रोफेसर को झियोटी बसिथिला एवं तांग पाखरे गोटे छोटिया कुकुरटे तांग पाद पाखरे बसिथिला The boy went to her and offered her the rose तो से जो यंग स्टूडेंट जनक से गर्ल पाखु गला एवं जेंग तंग से रेड रोज को ऑफर कला and he told her that she had assured him that she would dance with him if he brought her a red rose एवं कहले जे आपण जब तमे कहिदिलो जे मु तुमको रेड रोज देले तुमे मो सहित डांस करिवो एई नियो रेड रोज hence he brought the reddest rose in all over the world ता माने से कहला देखो मु तुम पई पृथ्वीर सबुठारु लाल गोलाप नै कि आसी छी ओके एंड ही वांटेड हर टू वेयर इट दैट नाइट एट द पार्टी एंड डांस विथ हिम टिल डॉन एवं यंग स्टूडेंट जनक चाहिए जे गर्लटी ए फुलटी को रिसीव करू एवं ताकू ता माने ताकू वेयर ताकू माने पिंधु एवं सेही राति रे ता सहित से जो पार्टी रे से जो बॉल पार्टी रे डॉन पर्यंत डांस करू एबे बुझिबा प्रोफेसर डॉटर केमती रेस्पोंड कले ए जो फुलटा को ए जो स्टूडेंट रो जो ऑफर को जो कले रेड रोज को हाउ डिड द प्रोफेसर्स डॉटर रेस्पोंड टू द स्टूडेंट्स गिफ्ट ऑफ द रेड रोज द स्टूडेंट वेंट टू द प्रोफेसर डॉटर विथ द गिफ्ट ऑफ रेड रोज जोड़ा मु आगु कहि सरिची इन ए स्टेट ऑफ बाउंडलेस डिलाइट माने माने असीम खुशी रे अनेक खुशी रे से प्रोफेसर घरे पहुंची कि ताको रेड रोज देले बट हिज गिफ्ट ऑफ द रेड रोज डिड नॉट डिलाइट हर किंतु ए यंग स्टूडेंट रो ए जो रेड रोज रो गिफ्ट से गर्ल को खुशी करि पारी नथिला व्हेन ही ऑफर्ड इट टू हर सी गेव हिम ए डिसग्रेसफुल रेस्पॉन्स जेते बळे से यंग स्टूडेंट जनक से गर्ल को से रेड रोज को ऑफर कला सेथिरे से गर्ल जनक ताको अपमान कला भली रेस्पॉन्स कले देयर वाज ए डीप फ्रॉन ऑन हर फेस एवं ता मुहरे सेरा जणा पडुथला जे ता से जो फ्रॉन से जो रागटा ता मुहरे जणा पडुथला सी सेड ब्लंटली तो से झियो जनक मुह छिचाणी की कहिला दैट द रोज वुड नॉट गो विथ हर ड्रेस सी सेड टू हिम दैट सी लव्ड ए ज्वेल रोज नॉट ए फ्लावर रोज तो से मुह छिचाणी कहला तुम की गोलाप आनिछ मु ए गोलाप कथा तुमको कहितली ए गोलाप तुम ड्रेस को मैच करूनी मु तुमको कहितली रेड रोज ता माने कोन मु तुमको कहितली रेड रोज सेटा ज्वेल रो रेड रोज हेतिबा दरकार माने किछि अलंकार रो रेड रोज हेतिबा दरकार मु तुमको कोन ए मियोर रेड रोज कथा कहितली चैम्बरलेन्स नेफ्यू हैड सेंट हर सम रियल ज्वेल्स व्हिच कॉस्ट मोर देन दिस फ्लावर तो देखो रियल रेड रोज क्या कहते देख तो यहाँ हूँ रियल रेड रोज ये रियल रेड रोज किए ऑफर करिसेंती ना एटा ऑफर करछन्ती चैम्बरलाइन्स निफ्यू जी स्ट्रीट रो चैम्बरलाइन तांकर भणजा मते एई ज्वेलटा को ऑफर करिसेंती ओके व्हिच कॉस्ट मोर देन दिस फ्लावर एवं ए फ्लावर थारु तमे जो फ्लावरटा मते ऑफर करछो ताठू तो बहुत कॉस्टली एटा रियल माने रियल ज्वेल रो गोल्ड माने रियल ज्वेल रो रेड रोज किंतु तमर हला गोटे मियर रेड रोज ओके आ सेकेंडली तुम रेड रोज ता मोर ड्रेस को मैच करिवो नाही सी ऑफेंडेड हर सेइंग ही वाज ए मियर कॉलेज स्टूडेंट एवं खाली एतिकी नुहे से गर्ल मध्य ताको ऑफेंडेड कला तार गरीबी को नहीं ऑफेंडेड करी कोन कहिला ना ही वाज ए मियर कॉलेज स्टूडेंट कहले तमे गोटे सामान्य कॉलेज स्टूडेंट यू माने ही हैड नो वेल्थ नो सिल्वर बकल टू हिज शूज एज द चैम्बरलाइन्स निफ्यू हैड ता माने कहले जे तमरो वेल्थ नाही एवं चैम्बरलेन्स के निफ्यू तांकर जो भणजा तांकर जो माने से जो शूज पिनदी से शू रे बकल्स थाए तमर सेतिकी भी नाही हला तमे गोटे गरीब पिला ओके तमर पखा ना वेल्थ अछि तमे गोटे कॉलेज स्टूडेंट सी फ्लैटली रिजेक्टेड इट एवं से झियोटी बा से गर्ल जनक संपूर्ण भाव से गोलापटी को रिजेक्ट कला एंड सेड सी वुड डांस विथ चैम्बरलाइन्स निफ्यू एट द पार्टी कहले से पार्टी रे
से तांको निफ्यू सहित डांस करिवे माने चैम्बरलाइन्स को निफ्यू सहित नॉट विथ हिम सी टोल्ड हिम टू गो अवे एंड फॉरगेट हर एवं से गर्ल ताको कहितले जा चल चल पळा ए जगह छाड़ी पळा एवं ताको भूली जा एबे जीवा स्टूडेंट रो रिएक्शन कोन थिला ए कथा सुनला परे जो स्टूडेंट एते पागल थिला तार रिएक्शन कोन थिला बुझिबा द स्टूडेंट accused her of being ungrateful she laughed at his poverty and remarked that he was very rude and unlike the Chamberlain's nephew he didn't have silver buckles to his shoes and also told that he was a mere student जोटा कि मैं आगुरु एक्सप्लेन करि सारिछि देन सी गट अप फ्रॉम हर चेयर एंड वेंट इनटू द हाउस एक कथा कहि सला परे जो झियोटी कहला जे तुम एटु चली जाओ मते भूली जाओ एक कथा कहि सला परे से ता चेयर उठी के घर भितर पळैला द स्टूडेंट थ्रू द रोज इनटू द स्ट्रीट आउट ऑफ डिस्गस्ट विरक्त होइकी पिलाटी से जो गोलापटी को रास्ता ऊपर को पकई देला इट फेल इनटू ए गटर एवं गोलाप जाई गोटे कोडी पइला गोटे गटर रे पड़िला एंड ए कार्ट व्हील वेंट ओवर इट एवं से गोलाप ऊपर गोटे से समय गोटे सगड़ जाउथला से सगड़टा से गोलाप ऊपर चढ़ी गला एंड इट वाज स्मैश्ड इनटू ए पल्प एवं गोलापटी संपूर्ण भाव में स्मैश्ड इनटू ए पल्प द स्टूडेंट रिटर्न टू द वर्ल्ड ऑफ बुक्स एबे स्टूडेंट तार से थिला कोन गोटे फिलोसफी स्टूडेंट थिला गोटे वाइज स्टूडेंट थिला ओके से भावुला जे लव इज जे लव होची सबठु वाइज ओके लव ठर आगु बेसी फिलोसफी नाही तो से स्टूडेंट फाइनली तार बुक वर्ल्ड को फेला काहे फेला बुझिबा द बॉय वाज शॉक्ड व्हेन द गर्ल रिजेक्टेड हिम जेते बेले गर्ल जनक ताको रिजेक्ट कर देला सेते बेले से यंग स्टूडेंट जनक शॉक हे गला ही थ्रू द फ्लावर टू द गटर एंड रिटर्न टू हिज रूम एवं फ्लावर टी को गटर को पकई देकी सीधा घर को फेरी आसिला he asked himself a few questions से निजुको कि घर को आसला परे निजु किछि क्वेश्चन पचला जेमति कि व्हाट वाज हिज फॉल्ट तार फॉल्ट कोन थिला व्हाई डिड सी रिजेक्ट हिम तो कोन पई से प्रोफेसर को डॉक्टर ताको रिजेक्ट कला व्हाट इज लव इन रियल ताले लव प्रकृत रे कोन व्हाट इज ए गर्ल्स माइंड लाइक गोटे गर्ल रो माइंड केमति का एमति अनेक गुडे क्वेश्चन ता माइंड को आसिला he realized that love is a silly thing शेषरे से रियलाइज करि पाइला जे लव होची गोटे सिली थिंग इट इज नॉट आज हेल्पफुल आज लॉजिक तो लॉजिक परी ये आदो हेल्पफुल नुहे इट इज क्वाइट इम्प्रैक्टिकल आर कौन सी प्रैक्टिकल नहीं कारण एठी केही ट्रू लवर नाहंती हाउ ह्यूमन केबे भी ट्रू लवर हेई परिबो नाही ह्यूमन जदी लव करिवो तबे केवल वेल्थ को ही लव करि परिबो ओके वेल्थ को छाड़ देला परे से आ काहा को लव करि सिखि नाही कि सिखिबो नाही कारण बिकॉज दिस इन दिस मटेरियल वर्ल्ड ह्यूमन इफ लव्स एनीथिंग दैट इज वेल्थ दैट इज मटेरियल तो से मटेरियल को छाड़ देला परे से आउ ट्रू लव कोन जानिनी एठी लव माने कोन ना लव कहिले लव होची गोटे अट्रैक्शन लव इज नॉट ए फीलिंग्स सो इट इज क्वाइट इम्प्रैक्टिकल एंड इन दिस एज टू बी प्रैक्टिकल इज एवरीथिंग तो से स्टूडेंट जन को कंसीडर कले जे लव होची गोटे इम्प्रैक्टिकल कारण एठी लव को वेल्थ रे मेजर करा जाए जो लव को गॉड बोली कहा जाए जो लव को हेवन बोली कहा जाए से लव को सोसाइटी वेल्थ रे मेजरमेंट करे तेणु से लव होची कोन ना इम्प्रैक्टिकल ओके एवं लाइफ रे प्रैक्टिकल हवाटा सबटु इंपोर्टेंट hence he decided to go back to philosophy and metaphysics and return to his studies in order to get the answer of this question जे तांको मन जो क्वेश्चन उठला जे लव कोन काहे कि से गर्लटा मते रिजेक्ट कला कोन पई ई जो क्वेश्चन मु आगुरु कहिली से क्वेश्चन ला आंसर पाइया पई से कहला तार जो बुक वर्ल्ड को फेरी गला तार कोन डिसाइडेड टू गो बैक टू philosophy and metaphysics and return to his studies in order to get the answers to these questions तमाने एठी आमे गोटे कथा एठी कंफर्म हेले जे एठी आमे लव जहा को कहूचे लव होची गोटे कोन ना आम अनुसार आमे जहा को लव कहूचे सेटा होची अट्रैक्शन किंतु एक्चुअली लव इज नॉट ए अट्रैक्शन लव इज ए फीलिंग एठी यंग स्टूडेंट जनक से जहा को लव कहूतला दैट मींस व्हाट ही वाज अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द ब्यूटी ऑफ द प्रोफेसर्स डॉटर से प्रोफेसर डॉटर ब्यूटी प्रति अट्रैक्शन ही पड़थिला जेमति प्रोफेसर को डॉटर भी सेमति कौन होइला वेल्थ प्रति अट्रैक्शन ही पड़थिला तेणु जेहेतु हम माने ह्यूमन अट्रैक्शन होबाटा तो ऑब्वियसली गेट माय पॉइंट आउ अट्रैक्शन इज ऑलवेज चेंजेबल अट्रैक्शन टा होची गोटे चेंजेबल थिंग ता माने मु जदी आजी ए थिंग प्रति अट्रैक्ट हेची जे काली से जिंस थिंग प्रति अट्रैक्ट हेबी सेमति किछि गारंटी नाही बिकॉज़ अट्रैक्शन इज ऑलवेज चेंजेबल
से अट्राक्शन को आम लव कहीपर ना लव हूँ कौन ना लव इज ए फिलिंग लव हूँ गोटे फिलिंग तो ये टॉपिक स्टोरीटा को एंड करने पूर्व व्हाट इज लव बुझापी मुझे गोटे छोटिया एग्जांपल दूसरी गोटे गार्डन रे गोटे सुंदर फुलटे फुटी गोलाप फुलटे फुटी दुई जन लभर से गार्डन को एंट्री कले दुई जन लभर आप्रोच मुझे बुझे दूसरी तो प्रथम जन लव मैंने लभर जो से गार्डन को एंट्री कला से कहला वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल रोज या कहीकि से गला से गोलापटी को तोड़ी आनिला ओके एबे सेकेंड जन को लवर तापर दिन से गार्डन को गला देखिला जे सेठी भी गोटे सुंदर गोलापटे फळिची तो सेकेंड लवर जन गला कहला वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल रोज या कहीकि से जो रोज पाखु जाई कि रोज को कौन गला टिके पैटिंग कर देला माने टिके आउसी देला आउस दे कि गॉड को प्रे कला ओ गॉड ई फ्लावर टू केबे विथर होबा को दबनु माने केबे माने मौली मौली जीवा को दबनु एमती फ्लावर टी सबुदिन पई हला ए गछर एमती सबुदिन पई फुलटी थाउ तो एटा हला कौन ना फीलिंग्स वाला लव तो अट्रैक्शन वाला लव रे कौन होला प्रथम जो लवरटी गला से ताको तोली आनिला किंतु फीलिंग्स वाला लव रे कौन रहिला ना जो लव जोटा फीलिंग्स कहा जाए से कौन ना सेठी रिटर्न ले किछि एक्सपेक्ट करा जाएनी सेठी केवल केवल जहा को लव करा जाए ता रिटर्न ले किछि एक्सपेक्ट करा जाएनी केवल प्रोटेक्शन केमती मो लव टा को प्रोटेक्शन करबी ता माने फीलिंग्स वाला लव कहा सहित भी हेई पारे ता माने एनी वन सहित हेई पारे एनीथिंग सहित भी हेई पारे ओके सो लव को गॉड बोली कहा जाए लव को वर्शिप बोली कहा जाए लव को हेवन बोली कहा जाए को सेंस रे ना व्हेन लव कम्स थ्रू ए फीलिंग आ लव जेते गोटे फीलिंग अनुसार आसे सेते किछि माने नाही जे लव गोटे अपोजिट जेंडर सहित हबो ता माने गोटे बॉय रो गर्ल सहित हबो से फीलिंग वाला लव किछि सहित हेई पारे कहा सहित भी हेई पारे इवन गोटे स्टूडेंट रो तार बुक सहित हेई पारे किबा गोटे स्टूडेंट रो तार पेरेंट्स सहित हेई पारे किबा गोटे स्टूडेंट रो तार टीचर सहित हेई पारे जोटी रिटर्न न थाए जोटी कहीं रिटर्न ने किसी एक्सपेक्ट करती नहीं किंतु अट्रैक्शन वाला लव को डिफाइन करा जाए कौन ना लव इज ब्लाइंड ये अट्रैक्शन वाला लव कौन करे गोटे स्टूडेंट को ब्लाइंड कर दिए एवं तार एंटायर करियर को बर्बाद कर दिए कहीं ना ये अट्रैक्शन वाला लव केते आसे ना इट स्टार्ट्स फ्रॉम द एज ऑफ 13 टू 21 भितर ये लव टा क्रिएट हुए एवं ये लव टा कौन करे तार कंप्लीटली तार स्टडी जो समय से स्टडी ऊपर फोकस करबा कथा से समय टोटल भाव में तार अटेंशन को डाइवर्ट कर दिए सो एक्सपेक्ट करी टॉपिक टाको भल भाव बुझी पारिथिबो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो लेसन पुणी देखा हबो आ गोटे इंटरेस्टिंग टॉपिक सहित जय जगन्नाथ।